सब लोग जाने इस देश का बहुजन समाज हमेशा से मुल्क के साथ खड़ा रहा है और आज भी हम लोग अपने मुल्क में हिस्सेदारी इसलिए चाहते हैं कि जाकर उन पदों पर अपने मुल्क के लिए काम कर सकें, वरना सब लोग जानते हैं अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो देश को बर्बाद किया, किसी को कोई शक तो नहीं इस पे? नहीं। और सेंट्रल गवर्नमेंट में 85 सचिव हैं, 1 दलित, 3 आदिवासी और ओबीसी 0। ये स्थिति है और कह रहे हैं देश आरक्षण वाले बर्बाद कर रहे हैं। झूठो, हम बर्बाद कर रहे हैं? हमें तो मौका ही नहीं मिला। जिस दिन हम राज करेंगे उस दिन ये देश फिर सोने की चिड़िया होगी, अशोक का देश होगा ये।